तो देखिएगा, जब मैं सुबह सुबह सो के उठा तो देखा क्या मेरा छत पे एक पैरट आके बैठा है, जो कि बहुत सुंदर था। ठीक, आप लोग को दिखाने वाले हैं वो पैरट को कैसे पकड़ेंगे, अभी दिखाते हैं। ठीक है, तो हटने यार। तो देखिएगा इस पैरट आके बैठा है, चलिए आप लोग को दिखाते हैं कैसे पकड़ेंगे पैरट को। देखिए कितना सुंदर सा पैरट है, चलिए दिखाते हैं आप लोगों को। पैरट पकड़ने जाते हैं, चलिए इस पैरट पकड़ते हैं, क्या दिखाते हैं पैरट को कैसे पकड़ेंगे। अभी रेस्क्यू करते, चलिए आप लोग वीडियो में। देखिए कितना सुंदर सा पैरट है, चलिए इसको पकड़ते हैं। देखिए अपना स्टैंड करते हैं भाई। मिठू मिठू कहीं तो हम इसको पकड़ लेते हैं। देखिए पूरा एक। तो देखिए गाइस कितना सुंदर सा पैरट हमने पकड़ा है, उसका पंख भी काट दिया गाइस, जिससे कि उड़ ना सके। देखिए कितना प्यारा है। बाबू पंख कट गया है, बाबू पंख कट गया ना गाइस, पता नहीं गाइस। देखिए कितना प्यारा पैरट है, जो पता नहीं किसके है, उड़ के आया है मेरे घर में। जिसका भी कमेंट करें उसको मैं दे दूंगा, जिसका भी है कमेंट करिएगा। मिठू मिठू बाबू देखिएगा कितना पैरट कितना सुंदर सा है। छत पे, इसी छत पे पकड़ा हूँ अभी। देखिए गमची भी उधर है, कितना प्यारा तोता है। पैरट मिठू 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 रखने छोड़ा ना मैम। देखिए ये पियर में या मिठू या रखने छोड़ा। उधर चलना पैरट, इसको मार के रखने में तो बुल्लो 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 हम बंद करते इटाता नीचे नीचे नीचे। देखिएगा इस पता नहीं किसका पैरट है। आहा शानदार शानदार लुक लुक स्टाइल। आहा क्या बात है मिठू भाई, आजा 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 इधर इधर। आहा प्यारा पैरट है भाई, देखो दुलारा सा, कितना क्यूट सा है बाबू। मिठू बेटे आजा बे। देखिए गाइस कितना प्यारा सा पैरट है। बोल कुछ मिठू, बोल बोल। क्यूट सा तोता। सब में डिब्यू कर 6.5 700 पॉपुलर जाए चैनल हमारो 100 सब्सक्राइबर। आहा क्या बात है मिठू भाई, क्या लुकिंग स्टाइल है। अरे वो तो मत कर, परेशान हो जाएगा वो भी। क्या सुंदर लुक है, देखो ना देखो ना, पूछो देखो। आहा क्या बात है भाई, नहीं देखा तो। अरे साला यह सब का सब फेमस हो गया यार। नाच मेरे बंदा तो पैसा मिले ना टिक नहीं आता मिले। ये गमछा लूज खराब कर। अच्छा हेर कौन सुगा दिखावे किर पकड़ भी ना फिर कौन को तो पकड़ करना रही है ता जानो तो ईटा पकड़ रखा दूर को ता जानो बुरबा हां फिर